मुस्लिम समाज में से ही ये आवाज आई। जैसे इतनी बड़ी संपत्तियां हैं, 2006 की सच्चर कमेटी की रिपोर्ट है, उस समय 4,90,000 प्रॉपर्टी वक्फ की थी, जिनसे आमदनी 163 करोड़ रुपए थी, जबकि सच्चर कमेटी का कहना था कि कम से कम 12,000 करोड़ होनी चाहिए उस समय जी। उसके बाद संपत्तियां भी दुगनी हो गई, करीब 8,90,000 हो गई, लेकिन आमदनी केवल 3 करोड़ बढ़ी, 163 करोड़ से 166 करोड़ हुई, जबकि आज के हिसाब से और 2006 के देखें तो 40-50 हजार करोड़ होनी चाहिए थी, जो गरीब मुसलमानों के लिए उपयोग में आती, उनके जीवन स्तर को बढ़ाने के काम में आती। कोई इंजीनियरिंग कॉलेज खुलते, कोई मेडिकल कॉलेज खुलते, कोई बड़े इंस्टीट्यूट खुलते।